तो ये एक जानवर सेल को है उस्मान भाई के पास में, रजा फार्म में। तो इसके क्या डिटेल्स उस्मान भाई? मुराज भाई ये आपको फ्रेश 2 दांत, ओके, अब फ्रेश अभी चढ़ा रहा 2 दांत 90 kg 90 kg सर। जी। फ्रेश 2 दांत कर को है, 90 kg के ऊपर 90 है। kg है। ठीक है, क्या रेट इसका? ये पलई का। पलई का। तो जिस किसी भी भाई को आना है स्क्रीनशॉट भेजो जी। तो जिसे भी डिटेल्स जानना चाह रही, स्क्रीन के ऊपर उस्मान भाई का नंबर रहता है, कॉल करके डिटेल्स ले सकती हैं इसके।